जिस दिन इंसान खुद को मोटिवेट करने लग गया, उसको किसी मोटिवेशनल स्पीकर की जरूरत नहीं। एंड आई नो ये मेरे लिए शायद खराब होगा, बट ये ट्रूथ है। कोई भी आपको मोटिवेट करने के लिए, थेरेपी देने के लिए, काउंसलिंग करने के लिए 24 आवर्स नहीं बैठा, कोई भी नहीं बैठा। यूट्यूब पे भी वीडियो हाफ एन आवर या 1 आवर ही चलेगा, फिर तो बंद करना ही पड़ेगा ना, और फिर उठ के खुद को ही काम करना पड़ेगा। ना हम करेंगे ना आप करेंगे। तो आपको भी पता है कि आपको आगे सिर्फ आप ही ले जा सकते हो, या तो हंसते हुए या तो रोते हुए। डिपेंड आप पे करता है आप कैसे ले जाना चाहते हो।